दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज देखेंगे वॉइस एक्टर की कहानी, कैसे वॉइस एक्टर बनते हैं। पहले हम ट्रांसलेटर ओपन करेंगे। इसके बाद द मैनी, ये आ गया है नीचे। द मैनी साइड ऑफ वॉइस एक्टर रेडियो, इसे कैसा लगे आप हिंदी में देख सकते हैं। ओपन करें, फिर यहाँ पे क्लिक कीजिए। आप हिंदी में भी देख सकते हैं। चिका वातानाबे बड़ी सिंपल सी